दोस्तों थोक दिखेने पे कितनी है चोंगरी इतनी खड़ी है, क्या स्पीड है दाने नाजरीन ठीक हो खरी तबीयत से ठीक है। नाजरीन मैं मलिक आबिद हुसैन अमान तो साढ़े मेरा यूट्यूब चैनल आबिद विलेज विलाग। जिन्होंने दोस्तों ने हाल तक साढ़े चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करके ना ब्लॉग करें ना बाद नवी मज़ेदार वीडियो शुरू करें डाला तो डाला दिखे ना पाए दे गिनो ट्रैक्टर लाई खाने तो डाला करें पाए मकई दा दे गिनो डाला ठीक है। ये मकई दा बीज एक गट्टू यके डाले तकरीबन 16 मन डाला करना है दे गिनो माशाल्लाह। ट्रैक्टर सारा भी सोना खड़े रेस भी देख गिनो भी देख रहे रेस है ट्रैक्टर की तो जल्दी पे डाला सुना पे ते वीडियो के नाल ना रखो। जिन्होंने दोस्तों ने हाले तक सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी कर गए सब्सक्राइब बता करें। दोस्तों थोक दिखेने पे कितनी है चोंगरी इतनी खड़ी है, क्या स्पीड है दाने डाले निकलेंगे ये देखेंगे ये मुँह पूरा भी जाकर चाल देगी डाला कई डाला करें पे ये गट्टू डाले दे ये देखे नो ये त्रै डाले बन गए ये भी बन गए ये बाकी गट्टू जेरे पे नेरा ने बने करने डाला मोबाइल खड़ा ने पैं साइड ते कैमरा स्टैंड साइड ते खड़ा रहा सी तो वाला सा अपना काम करने पैं। बार दोस्त साहब देख तो दो बंदे थे पे एक डाला वाले ना खड़े दाने मकई दा ते एक खट्टा ना गए वाल भी मस्त सफेद
ये लेकिन सो दोस्तों सारा काम ठीक है, फाइनल डाले दे गट्टू फाइनल ठीक है, डाला ठीक है मकई का। हूँ बुला करने पे हैं आटा, तो जिन्हें दोस्तों ने डाले दी खुश है, सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर गिने बुला करे सो अज दिन में मज़ेदार वीडियो शुरू। मकई का डाला करें ना दिखाओ इतनी तुसा देगी ना वीडियो के डाला मुकम्मल मकई का डाला किते से डंगरा की गोद बनावन की लेकिन भाई गड्डी बंद कर दे। गड्डी बंद कर दी है, अटा करने हैं भाई चुंग बंद कर। देखूँ जाली तो देखूँ जाली दे क्या हाल है, खुलाना पे चक्की को वाल दे दें जाली दे क्या कंडीशन। दस्ती जाली बने यहाँ से यो जो जाली है जिमें ये अट्टे वाली है वो कोई मैं दस्ती सुराख वेच काट करें डाले की जाली बना दी थी से ये देख गिनो ये भी बात देखो सुराख की जाली इतो सुराख ज्यादा ठीक है ले पहले त्रुटी हुई है ये डाला साफ करके साढ़े वेज ये हैम्बर लगे हुए हैम्बरां दे विच जाली लानी होंदी है। दोस्तों को अच्छा लगे तो सारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। चल भाई चलो हैं ठंडे के चढ़ा रहे ठंडे चा छंडके से चढ़ा रहे विचो डाला ना खराब जाली काट पहले वही कपड़े च केरा सी हर शायद जाली को सट मारदा सट मरे ना बनना पेन ना ये निकल गया भी बार जाली बुला ले सो अट्टे वाली मार कर विवार ढूंढ लेने पे अट्टे वाली जाली बुला कर पे पिन की पिन चावा सट मारो रेडी ना लेकिन जाली कोई था कोब ये कोब जाली का सीधा करने पे जाली ढट्टी ना कुछ भी देखी है ठीक है तो पहले बना पूरा ये डाल ठंडे का फाइनली भी बार सारा काम फाइनल ठीक है जाली टाइट ठीक है भला मरे पे गड्डी को सलाब दाने पा वो हरी तल चाकू दे भला रख बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गट्टू लग चुके हूँ मरने पे ट्रैक्टर को सलफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सोच लग गए तेल लेने पे हैं सलफ ते हाथ स्टार्ट ठीक है मोड़ लेने पे हैं गेयर एक क्लच पकड़ के जैसे ये है पुली वाला गियर लग गए हूँ चलाने पे रेस चेक से ये वाला क्लच क्लच लेने पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लेकिन मशीन चल गई है अट्टे की भी रेस ट्रैक्टर देती है कि ऐसे ही खड़े अट्टे की चौंक घाट होती अट्टे की चौंक इस तरह होती है नाज़रीन कम सारा ठीक है फाइनल भी वर्ष दोस्त मुख चुके डाला फाइनल करके जैसे अट्टे दे गट्टू दे रहे वो भी फाइनल ठीक है दोस्तों सूरज लाहन दे करीब है देख गिनो इतना धुंध की वजह कर करें या ठीक है धुंध ना जून की वजह कर करें तो टाइम थी ना पावे दोस्तों 5:30 तो अज की वीडियो का करें ना पाए इतना ही एंड अल्लाह हाफिज़।